अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम टू डॉक्टर एशपा चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। व्यूअर्स आज हम आपके साथ शेयर करेंगे कफ सिरप के हवाले से। ब्रोनोचोल जो है वो कफ सिरप है व्यूअर्स। इसको हम किस तरह यूज़ करते हैं और किन लोगों को यूज़ करना चाहिए, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो व्यूअर्स चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, फ्रेंड्स में भी शेयर किया करें। आपको ज़्यादातर टाइम वेस्ट नहीं करते, लेकिन जिन लोगों को 1 महीने से 2 महीने से या हफ्तों भर का कांसी है तो ये उनके लिए बेस्ट है व्यूअर्स। ये सिरप उनके लिए इसका इस्तेमाल बहुत ही अच्छा है व्यूअर्स। इसलिए कि आपका 120 ml जो है ये सिरप है, कफ सिरप व्यूअर्स। और एक्सपेक्टोरेंट जो है वो ये सिरप, यानी कि जिन लोगों को बलगम वाली खांसी हो तो उनके लिए ये सिरप बहुत ही अच्छा है, क्योंकि उसको यूज़ करने से ये है कि आपका बलगम है तो बलगम निकल जाएगा और आपकी खांसी ठीक हो जाएगी व्यूअर्स। तो उनके लिए ये बेस्ट है। दिन में 3 दफ़ा एक एक चम्मच लिया जाता है। ये बच्चों के लिए भी है और बड़ों के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है व्यूअर्स। आप इजीली किसी भी स्टोर से आपको मिल सकता है व्यूअर्स। इफ़ेक्टिव रिलीफ है व्यूअर्स। और ये है फिर स्नोज कंपनी का जो है लिबोटिका लिमिटेड है व्यूअर्स, उसका प्रोडक्ट है। और ये इजीली किसी भी स्टोर से आपको मिल सकता है। इनकी जो प्राइस है वो 94 रुपीज़ जो है वो इनकी प्राइस है। सो व्यूअर्स, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर भी प्रेस करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।